यार आज मैं आपको मिलाने वाला हूँ कुछ ऐसी राइडर से जिसने सुपर बाइक की एग्जॉस्ट के साथ बच्चे की तरह खेल रहे थे, बोले तो हुलहुलिया कर रहे थे। हाँ तो यार फिर वही हुआ कि जैसी करनी वैसी भरनी। लेकिन यार अगर आपकी वाली भी फेवरेट सुपर बाइक आ गई तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लोगे। हाँ तो यार सबसे पहले यही देख लो, इसने ठाने लिया था कि आज मैं BMW S1000 RR की एग्जॉस्ट से पूरा आग निकाल दूंगा। बट इसे क्या मालूम था कि आग के साथ निकलती है चिंगारी। फिर क्या हुआ नोटिस करो, यार अचानक से आग निकाले छोड़कर भाग गए। और अब इसका जलवा देखो, इसने मॉन्स्टर के साथ खेल रहा था, बोले तो कावासाकी निंजा H2R के साथ, जो दुनिया का सबसे पावरफुल बाइक है। यार इसे क्या पता कि मॉन्स्टर बाइक का एग्जॉस्ट टेस्टिंग में इतना एक्सीलरेटर दबाना पड़ेगा कि इसका हाथ ही थक जाएगा। ओहो यार ये तो H2R के साथ खेल रहा था। और यार अब इस राइडर को देखो, यार इसने इस बाइक की ऐसी की तैसी कर दी, पूरा एग्जॉस्ट का हुलिया बिगाड़ कर रख दिया है। यार एग्जॉस्ट से तो पूरा चिंगारे ही निकल रही है, आग का तो छोड़ो। और हाँ यार ये कौन सी बाइक है?